दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं KFC स्टाइल चिकन पॉपकॉर्न, जिसके लिए हमने तकरीबन 500 ग्राम चिकन ब्रेस्ट ले लिया है। उसको अच्छे से छोटे छोटे पीस कर लेंगे। फिर चिकन में 1 चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट, 1 चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, काली मिर्च पाउडर, नमक डालकर मैरिनेट कर लेंगे। अब एक बाउल में मैदा लेकर उसमें काली मिर्च और नमक शामिल कर लेंगे। फिर इस मैदे में चिकन डालकर कोटिंग कर लेंगे। अब 2 अंडे लेकर कोटिंग वाला चिकन उसमें डाल देंगे और एक बार फिर से मैदे का कोटिंग करेंगे। अब एक कढ़ाई में तेल लेकर इस चिकन को डीप फ्राई करेंगे। बस ये हमारा चिकन पॉपकॉर्न बनके तैयार है। तो दोस्तों आपको ये हमारी चिकन पॉपकॉर्न की रेसिपी अच्छी लगी है तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें। अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर ले चैनल को, और अगर इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो फॉलो करें।